यो यो गाइस, आज मैं खेलने वाला हूँ सबवे सफर और देखते हैं मेरा इसमें रिकॉर्ड कितना बनता है। एक मिनट में चेक कर लूँ। देखिए जैसे ही अभी मेरी रिकॉर्डिंग चल रही है और मेरा माइक भी ऑन है, तो हमें गेम स्टार्ट कर सकते हैं। यार एक तो उसके कंट्रोल नहीं होता। और मैं मेरा रिकॉर्ड देखता, फिर आप बताना आपका रिकॉर्ड कितना बना। मेरे पास 2 स्केटबोर्ड भी है। यो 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 कूल। ये गेम ठीक ठाक है और आप भी अपना स्कोर बताइएगा कि आपका स्कोर कितना था। मैं देखता हूँ कितना स्कोर बना, बताऊँ। ये कूल का वो भी मिल गया। इसको खेलने में मज़ा भी आ रहा है थोड़ा बहुत। ये एक और मिल गया। अभी हमको सिर्फ एक एल चाहिए, फिर देखते क्या होता है। ये एल कूल वर्ड पूरा ये आ रहा है। अब देखते हैं क्या निकलते पैसे। ये और ये मेरा हाई स्कोर। तो देखते हैं आपका हाई स्कोर कितना रहता है। तो मिलते हैं बाद में।